Morning, friends. Yes, we are having a very wonderful topic for today, that is project financing. Have you heard about the topic project financing anytime? Yes, project financing. For a project, for any business project, you require a finance. We require some finance, and raising the finance is very important criteria for any business, any project. Okay, do you think that CAs, they have some role in this? Chartered accountants, yes. Because we are people of, you know, you can say numbers. We are people who are dealing with numbers every day, and no doubt about it, project jahan pe paisa involved hai wahan par CA ka role to aayega hi aayega. So what exactly is the meaning of project financing? Koi bhi project ko aage badhane ke liye the basic thing you require is money, and raising those funds, how to deal with that in business, we are going to see that. Okay. Yes, friends. So for a project, when we require finance, yes, that time that finance procurement is known as project financing. And when we talk about project, so first let's understand what is project. Kabhi koi project hum bolte hai, to project ka matlab hota hai koi bhi business venture. जब कोई हम लोग बिजनेस के लिए एंटर करना चाहते हैं, कोई नए बिजनेस वेंचर में जाना चाहते हैं, उसे बोलेंगे प्रोजेक्ट. और उस चीज़ को लगने वाला जो फंडिंग होता है उसे हम बोलते हैं फाइनेंसिंग. दैट इज प्रोवाइडिंग फंड फॉर बिजनेस एक्टिविटीज फाइनेंसिंग. इन शॉर्ट, इट इज नथिंग बट बोरिंग द मनी विथ अ प्रॉमिस टू रीपे द मनी अलॉन्ग विथ सम फी, और वी इंडिया वी कॉल इट एज इंटरेस्ट. सो विथ इंटरेस्ट वी आर प्रोमिसिंग देम टू रीपे द फंड्स, एंड दैट इज कॉल्ड फाइनेंसिंग. बेसिकली what is exactly project financing? Project financing is a long term financing of infrastructure or industrial projects based on the projected cash flow of the project rather than the balance sheet of the sponsors. Who are the sponsors? The person who starts the business, who initiates the business. He might be the entrepreneur who is having n number of business. Okay, he is starting one more venture, he is starting one more project. सो जब हम बोलते हैं कि प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग, तो उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को रिलेटेड हम लोग कैश फ्लो देखते हैं. हम स्पॉन्सर की बैलेंस शीट को नहीं देखेंगे, पहले वो प्रोजेक्ट के कैश फ्लो को स्ट्रेस करेंगे कि प्रोजेक्ट कितना फिजिबल है. उसके बेसिस पे हम फाइनेंसिंग जब करते हैं तो इसे बुलाया जाता है प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग. नेचर ऑफ प्रोजेक्ट्स कौन से होते हैं जो हम देखते हैं जनरली यूजुअल लाइफ में? ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट, जिसको न्यू प्रोजेक्ट बोलते हैं. कौन से प्रोजेक्ट को ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट माना जाएगा? वो प्रोजेक्ट जिनको हम स्क्रैच से स्टार्ट कर रहे हैं. ओपन लैंड है, कुछ नहीं है, और हम लोग स्क्रैच से स्टार्ट करेंगे, उस प्रोजेक्ट को हम लोग बोलेंगे ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट. देयर इज वन मोर टर्म, ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट, जहां पर यू हैव समथिंग इन फ्रंट ऑफ यू बट यू नीड टू यू नो रिफर्बिश इट, यू नीड टू मॉडिफाई इट, यू नीड टू रिनोवेट इट, एंड देन स्टार्ट द बिजनेस. सो दैट इज कॉल्ड एज ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट. सो जनरली ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट जो होता है वो स्क्रैच से स्टार्ट होता है, इसलिए उसमें मेहनत बहुत ज्यादा लगती है. ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट जो होता है वो एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को मॉडिफाई करके हम लोग प्रोजेक्ट कर रहे हैं. Expansion of existing facility at the same location or different location can also be one of the project for you. That means you already have one setup, you are not disturbing that setup, you are expanding the setup in the same location or in another location, you are like opening your branch or something. Then the project can be forward or backward integration.
you know these integrations? For example, let's say forward integration is we are into manufacturing of car dashboards. Now we are thinking to manufacture the cars. So this is called forward integration. Backward integration is we are manufacturing the cars and we are now thinking of manufacturing batteries. So this is called backward integration. Then diversification. We are into manufacture of car. Now we are thinking to manufacture, you know, tea, which has no connection. It's totally diversification. Then mergers and acquisitions. For all these areas, you require financing. Project can be any project. Acquiring the existing company, loss making company, acquisition bhi hota hai. Income tax agar aap seekhoge to aapko iska importance bhi samjhega. Then importance of project financing decisions. Mainly these decisions are very very important because they are irreversible in nature. What is irreversible in nature? एक बार अगर आपने डिसाइड कर लिया कि आप इस प्रोजेक्ट के साथ आगे बढ़ोगे और आपने आगे इन्वेस्टमेंट कर दिया है, फिर आप आपके डिसीजन से मुकर नहीं सकते, वापस नहीं आ सकते. बिकॉज अगर आप आपका प्रोजेक्ट स्टार्ट करने के बाद सेल ऑफ करोगे, यू विल एंड अप मेकिंग ह्यूज लॉसेस. नेक्स्ट इज इट इम्पैक्ट द लॉन्ग टर्म प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ द बिजनेस. बिकॉज जो प्रोजेक्ट आप स्टार्ट कर रहे हो, वो प्रोजेक्ट कोई कम टाइम के लिए बिजनेस को असर नहीं करेगा. आपके आने वाले 5 साल 10 साल जब तक वो प्रोजेक्ट रन करता है, तब तक आपका प्रॉफिटेबिलिटी चेंज होता है. फॉर एग्जाम्पल, वन गुड प्रोजेक्ट कैन चेंज द कंपनीज फ्यूचर फॉर मेनी ईयर्स. वन रॉन्ग डिसीजन कैन चेंज द कंपनीज फ्यूचर. Next is it can impact your competitive position in the business. For example, I am acquiring my competitor. Like real life you see, Amazon, Flipkart, ये सब e-commerce website में तो बहुत ज़्यादा होता है. Acquisition of your competitor directly gives you competitive edge over the others. So this can change your competitive position of the business. And obviously it can impact the risk perception of the company. आप कितनी risky company हो, ये depend करता है आप कौन से venture में हो, कौन से projects आपके हैं और वो projects का क्या feasibility है, आगे कितना वो project success होंगे. हर एक चीज़ हम detail में देखेंगे. Sources of finance हमारे लिए क्या available होते हैं. Equity financing, term loan, debenture capital and deferred credit. What exactly is equity, term loan, debenture? I think you guys know. But deferred credit is nothing but the credit which is availed from your customers by taking advances from them. आजकल ये जमाना नहीं रहा कि हम लोग कस्टमर से एडवांस लेकर बिजनेस करें. क्रेडिट का जमाना है. हमारे बुक्स में एडवांस फ्रॉम कस्टमर नहीं दिखता, डेटर्स दिखते हैं. But yes, sub commanding business, if you have monopoly of something, then yes, you can go for deferred credit also. You can demand advance from your customers. Unsecured loan. Okay, ye jo hamare basically bahut zyada options available hai, isme se mainly we are focusing today on term loans. Because usually jab hum log bank credit, we are talking about project financing, we are mainly talking about financing from banks. Okay, jab aap chartered accountant banoge, जब आप एक फाइनेंशियल एडवाइजर बनोगे, तो मेनली सबसे ज्यादा कॉमनली यूज जो फाइनेंस रहेगा वो रहेगा टर्म लोन. सो वी आर टोटली फोकसिंग ऑन टर्म लोन. पार्टीज इन्वॉल्व इन प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग, इट डिपेंड्स ऑन द टाइप एंड द स्केल ऑफ प्रोजेक्ट. एक्चुअली कितनी पार्टीज इन्वॉल्व होती है, फिर भी ब्रॉडली आई कैन से स्पॉन्सर, मतलब द पर्सन हु इज स्टार्टिंग द वेंचर, द मेन पर्सन. यू कैन से फ्रॉम सीएस प्रोस्पेक्टिव ही इज द क्लाइंट. From CS perspective, he is the client. Okay, then the lenders, for example, the bankers. Then off-takers. Who are the off-takers? They are the product buyers. They are the product buyer. For example, I am setting up a, you know, textile industry, and already I have an order from DMart that they are going to take all my products. I just need to manufacture for them. So they are called as off-takers for me. So I have the prospective buyer who is ready to buy all whatever I produce, or the major chunk of whatever I produce. They are called as off-takers. Then you have contractors or vendors who are going to build some machinery, some project for you. That like say, for example, आपके पास एक specialized equipment बनाना है आपको, तो आपने vendor को appoint किया. आपको building construction करना है, आपने vendor को appoint किया. तो ये लोग होते हैं जो project को commissioning करके erectioning करते हैं. देन इक्विपमेंट सप्लायर, अगर आप लोग कोई कंस्ट्रक्शन नहीं करना चाहते, डायरेक्टली रेडीमेड बाय करना चाहते हैं, तो इक्विपमेंट सप्लायर्स विल बी देयर हु विल बी गिविंग यू दी प्रोजेक्ट के लिए इक्विपमेंट, मशीनरी वगैरह. इंश्योरेंस प्रोवाइडर, ऑब्वियसली द कंपनी हु इज गिविंग अस इंश्योरेंस ऑफ ऑल दी यू कैन से एसेट्स ऑफ आवर प्रोजेक्ट. हेज प्रोवाइडर्स, वॉट इज हेज? हेज इज मिनिमाइजेशन ऑफ रिस्क. तो मिनिमाइजेशन ऑफ रिस्क के लिए हम लोग अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट एंटर करते हैं, तो उसको बोलेंगे हेज प्रोवाइडर्स, जिनके साथ हम कॉन्ट्रैक्ट एंटर करेंगे फॉर एनी काइंड ऑफ रिस्क मिटिगेशन, रिस्क यू कैन से डिक्रीजिंग के लिए. हमने जिन किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट एंटर किया है, उनको हम बुलाएंगे हेज कॉन्ट्रैक्टर, हेज प्रोवाइडर्स.
देन यू हैव सम एडवाइजर्स ऑल्सो लाइक फाइनेंशियल एडवाइजर. वेन वी से चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑब्वियसली ही इज द फाइनेंशियल एडवाइजर, बट एट द सेम टाइम यू रिक्वायर टेक्निकल एडवाइजर ऑल्सो. बिकॉज सी सपोज फॉर एग्जाम्पल योर क्लाइंट इज स्टार्टिंग सम डेयरी प्रोजेक्ट, नाउ यू डोंट नो एनीथिंग अबाउट मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स, सो ऑब्वियसली द काइंड ऑफ टेक्निकल नॉलेज रिक्वायर्ड सी ए कैनॉट हैव दैट. सो यू नीड टू हैव सम यू नो सम engineers there to provide us the technical assistance of the project, legal advisors because we are not advocates, though people call us, but we are not advocates because we require some legal expertise knowledge, and obviously for that separate team is there. Then regulatory advisors to comply with the laws, since we are in India and there are a number of laws to comply. Project ke type kaun se rahenge? Sabse pehle विथ रिकोर्स का एक टाइप होता है, विथ रिकोर्स टू स्पॉन्सर, एंड दूसरा होता है विदाउट रिकोर्स टू स्पॉन्सर. तो व्हाट एग्जैक्टली इज विथ रिकोर्स टू स्पॉन्सर एंड विदाउट रिकोर्स टू स्पॉन्सर? अगर एक प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग हो रहा है एंड सपोज उसके पीछे बैक एंड पर द मेन पर्सन इज स्पॉन्सर, सो स्पॉन्सर इज गोइंग टू स्टार्ट अ प्रोजेक्ट, अगेंस्ट दैट प्रोजेक्ट ही परचेज सम लैंड सम बिल्डिंग, और वही सिक्योरिटी के तौर पे वो प्रेजेंट कर रहा है बैंक को कि आप ये सिक्योरिटी ले लो और लोन दे दो हमें. सो दैट काइंड ऑफ प्रोजेक्ट विच इज रिलेटेड ओनली एंड ओनली टू प्रोजेक्ट कैश फ्लोस, बट नॉन ऑफ द यू नो पर्सनल एसेट ऑफ द स्पॉन्सर इज आर इन्वॉल्व. लोन लिया है अगर डिफॉल्ट हुआ तो प्रोजेक्ट के एसेट बेचे जाएंगे, बट स्पॉन्सर के पर्सनल एसेट्स या और कोई एसेट जो स्पॉन्सर्स को इनडायरेक्टली बिलोंग करते हैं वो बेचे नहीं जाएंगे. तो इसे हम बोलेंगे विदाउट रिकोर्स, विदाउट रिकोर्स. और अगर बेचे जा सकते हैं तो उसे बोलेंगे विथ रिकोर्स. सो बैंक कहाँ ज़्यादा सेफ फील करेगा? विथ रिकोर्स. बट देन स्पॉन्सर्स विल यूजुअली गो फॉर विदाउट, because every project is independent for him, he might have 10 different projects, obviously he want to keep those projects different, so isliye with recourse and without recourse ye do type ke projects hote hain. Sponsors, that is the client jo main sponsor hai, he has some business idea. Suppose project ke shuruaat karte hain, chalo ek imaginary situation create karte hain ki hamare paas ek sponsor hai jise ek business idea start karne ka aa gaya. Let's say he is entering into dairy industry, he want to start some milk and milk products, not just milk but milk and milk products like you know milk, curd, everything. Okay, now he has this idea, and with this idea he technically he just you know whatever knowledge he has he keeps that knowledge with himself and he think about ki ye project ko maine start karna hai ya nahi karna hai. Sab kuch decide karne ke baad suppose he decides ki usko ye karna hai, sab kuch sochne ke baad wo soch raha hai ki ye project ko use aage le jana hai, to wo aayega ek CA ke paas, ek financial advisor ke paas with the idea, and suppose financial advisor se discussion kar raha hai wo. Okay, and discussion ke dauran financial advisor unse sab detail lete hai कि क्लाइंट के मन में क्या आइडिया है, उसके दिमाग में क्या आइडिया, उसको क्या सोच है, उसका प्रोजेक्ट आज से 5 साल बाद उसे कहाँ दिखता है, प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने के लिए क्या मशीनरी रिक्वायरमेंट है, उसका टेक्निकल नॉलेज कितना है स्पॉन्सर के पास, फिर कितना कॉस्ट आएगा मशीनरी का, कहाँ से प्रोक्योरमेंट होगा मशीनरी का, क्या बनाना चाहते हैं, मैन्युफैक्चरिंग किस चीज़ का होगा, वो मैन्युफैक्चरिंग किस एरिया में, वो इंडस्ट्री कौन सी है, उस इंडस्ट्री का परफॉर्मेंस इंडिया में कौन सा है, कैसा चल रहा है, सब कुछ ये डिटेल में डिस्कशन करने के बाद फाइनेंशियल एडवाइजर दैट इज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट ही गेट्स अ फेयर आइडिया कि स्पॉन्सर के दिमाग में क्या चीज़ चल रही है. बेस्ड ऑन दैट बेसिक थिंग ही स्टार्ट्स वर्किंग ऑन दिस प्रोजेक्ट. ओके, दिस इज कॉल्ड एज इनिशियल डिस्कशन. ओके, प्री रिक्विजिट्स फॉर एंगेजमेंट. अगर फॉर एग्जाम्पल आई एम टेकिंग द कॉन्ट्रैक्ट फॉर माई क्लाइंट दैट इज द स्पॉन्सर, मैंने डिसाइड कर लिया कि इसका प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग मुझे करना है, ये आगे बढ़ते हैं, अब ये प्रोजेक्ट के आगे बढ़ते हैं, इनिशियल डिस्कशन हो चुका है. अब इसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट इज आई शुड विजिट द साइट, जहां पे जिस लोकेशन पे वो प्रोजेक्ट स्टार्ट करना चाहता है वो साइट विजिट होनी ही चाहिए, बिकॉज उसके अलावा हमें की इनसाइट नहीं पहुंचेंगी कि हम लोग उस प्रोजेक्ट को कहां देखते आज से कुछ सालों बाद. देन पास्ट एक्सपीरियंस ऑफ द इंडस्ट्री, हमने सोचना चाहिए कि ये इंडस्ट्री कैसे परफॉर्म कर रही है इंडिया में, एंड मेकिंग इंक्वायरीज अबाउट द कंपनी प्रोडक्ट, जो प्रोडक्ट के बारे में हम मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं वो प्रोडक्ट कैसे चलेगा मार्केट में, उसका डिमांड कितना है, कितने सालों तक ये डिमांड टिके रहेगा. फॉर एग्जांपल मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट दे विल बी हैविंग डिमांड फॉर एवर, बट सपोज फॉर एग्जांपल सम इलेक्ट्रॉनिक गुड इज देयर, देन ऑब्वियसली इट हैज सम लिमिटेड लाइफ बिकॉज इट विल बी देन रिप्लेस बाय अनदर टेक्नोलॉजी. देन स्टडी ऑफ द फाइनेंशियल्स ऑफ द क्लाइंट्स थरोली, financials of the client, this is very important friend. See, understand, you as a chartered accountant when you present the project in front of bank, don't just think that ye finance bank de de aur mera kaam ho jaye. You should first think that you know bank mostly rely on the consultants. बैंक का काम क्या है? मेनली कंसल्टेंट से डील करके प्रोजेक्ट के बारे में जानना. कंसल्टेंट मतलब हम लोग पहले खुद कन्विंस होना चाहिए कि प्रोजेक्ट कैसा है.
अगर आपके नज़रों में ये प्रोजेक्ट फाइनेंशियली फिजिबल नहीं है तो वहीं पर उसको डेड एंड हो जाना चाहिए. एंड अगर फाइनेंशियल गोल्स ऑफ द क्लाइंट जो है, फाइनेंशियल्स ऑफ द क्लाइंट, इफ दे आर नॉट स्ट्रांग इनफ टू टेक सच अ बिग प्रोजेक्ट, सो ऑब्वियसली वी शुड एडवाइज हिम फॉर स्केल डाउन द प्रोजेक्ट. समझ रहे हो क्या? बिकॉज अल्टीमेटली हमें सिर्फ हमारी फीस से मतलब नहीं होनी चाहिए. हमारी फीस ऑटोमेटिकली ग्रो होगी जब हम मल्टीपल प्रोजेक्ट करेंगे. प्रोसेस ऑफ प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग क्या होता है? देखो, सबसे पहले प्लानिंग एलिमेंट रहेगा. बेसिक एनालिसिस हैज टू डिटरमाइन वेदर द प्रोजेक्ट इज वर्थ वाइल टू जस्टिफाई द फिजिबिलिटी स्टडी. तो फिजिबिलिटी स्टडी करेंगे हम लोग और देखेंगे कि ये प्रोजेक्ट जो है ये वर्थ वाइल है क्या. मतलब अनबायसली सोचना पड़ेगा प्लानिंग एलिमेंट के एंगल से कि ये प्रोजेक्ट आगे बढ़ सकता है क्या. एंड एनालिसिस करना पड़ेगा. इकोनॉमिकल एनालिसिस होता है इसमें, नंबर्स का एनालिसिस. कमर्शियल एनालिसिस होता है बिजनेस के एंगल से. टेक्निकल एनालिसिस होता है कि कोई टेक्निकलिटी में प्रॉब्लम ना आए. उसके बाद इकोलॉजिकल एनालिसिस होता है जहाँ पे नेचर को कोई प्रॉब्लम ना आए. एंड मार्केटिंग एनालिसिस होता है कि ये प्रोडक्ट ज़्यादा से ज़्यादा कितने लोगों तक कैसे पहुँचेगा. ओके, ये सब वेरियस टाइप्स ऑफ एनालिसिस हम सीए नहीं करते. हम इनमें से कुछ एनालिसिस कर सकते हैं, जैसे कि कमर्शियल, इकोनॉमिकल, यू कैन से मैक्सिमम हम लोग मार्केटिंग स्किल्स तक पहुंच सकते हैं. बट उसके आगे टेक्निकल, इकोलॉजिकल, इनके लिए सेपरेट कंसल्टेंट्स होते हैं. हम हर काम हम नहीं करते हैं, बट ऑब्वियसली इन सब के रिपोर्ट्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. सिलेक्शन, द फाइनल सिलेक्शन ऑन द बेसिस ऑफ द फाइंडिंग्स ऑफ द एनालिसिस. जो भी एनालिसिस हम कर रहे हैं उसका फाइनल कंक्लूजन क्या था उसके बेसिस पे हम सिलेक्शन करेंगे. एनालिसिस ऑफ वॉट वी कैन एनालाइज as a chartered accountant, we can analyze the results like, you know, NPV, IRR. NPV is net present value, IRR is internal rate of return, payback period मतलब हमने जो पैसा invest किया है वो कितने time बाद हमें वापस मिलता है, sensitivity analysis, ये सब आपके techniques है जो आप finance में पढ़ोगे. ओके, ये सब कैपिटल बजटिंग टेक्निक्स में आते हैं. ये सब टेक्निक्स एक बार आपने पढ़ लिया, इनके रिजल्ट्स जो आएंगे सामने उसके बेसिस पे हम डिसाइड करेंगे कि हमने प्रोजेक्ट को सिलेक्ट करना है या रिजेक्ट करना है. डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाना होता है हमें. व्हाट इज एग्जैक्टली डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट? मेजर डॉक्यूमेंट टू फर्म अप द डिसीजन ऑन गोइंग अहेड विद द बिजनेस वेंचर और टू ड्रॉप डेड द आइडिया. मतलब हमने प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाना चाहिए या वहीं पर रोक देना चाहिए उस आइडिया को, इसके लिए ये डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाना बहुत ज़रूरी होता है. देखिए, डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट जब आप एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट बनाते हो, इट्स नॉट जस्ट अबाउट टैलिंग बैलेंस शीट्स, इट्स ऑल अबाउट यू नो प्रडिक्शन ऑफ द नंबर्स. राइट प्रडिक्शन, इस्टीमेशंस जितने एक्यूरेट रहेंगे, जितने रियलिस्टिक रहेंगे, उतना वो प्रोजेक्ट का सक्सेस रेशियो ज़्यादा होता है. सो डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाना बहुत ज़रूरी होता है. एंड hence analysis have to be elaborate and extensive. This has to be totally independent, unbiased, impartial. So यहाँ पर हमें कोई पार्शलिटी नहीं करना है कि क्लाइंट के फेवर में प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाना है, बैंक के फेवर में प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाना है. नो, वी आर जस्ट अ मीडिएटर एंड वी हैव टू बी अनबायस्ड अबाउट द प्रोजेक्ट. एंड यू शुड गाइड देम. फॉर एग्जाम्पल, द क्लाइंट इज रॉन्ग अबाउट द प्रोजेक्ट, यू शुड टेल देम दैट दिस प्रोजेक्ट इज नॉट फॉर यू. इफ द नंबर्स आर टू गुड, यू शुड कन्विंस द बैंकर दैट दिस प्रोजेक्ट इज फॉर द, यू नो, द प्रोजेक्ट यू शुड गो फॉर फंडिंग. तो हमारा काम होता है दो पार्टीज के बीच एक मीडिएटर, अनबायस्ड मीडिएटर बोलकर एक्ट करना. और ये प्रोजेक्ट रिपोर्ट मैंने आपके सैम्पलिंग के लिए रेडी रखा है. आई वॉज इन टू प्रैक्टिस, आई मेड सम प्रोजेक्ट रिपोर्ट, सो आई जस्ट लाइक टू डिस्प्ले यू. प्रोजेक्ट रिपोर्ट ऑफ एक्स वाई जेड मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स, सपोज फॉर डेयरी प्रोजेक्ट. ओके, सो ये चार्टर्ड अकाउंटेंट्स बनाते हैं जनरली. अब यहाँ पर ना प्रोजेक्ट रिपोर्ट को मैं तीन पार्ट में डिवाइड करना चाहूँगा. फर्स्ट इज, यू नो, राइटअप ऑफ द प्रोजेक्ट. वॉट एग्जैक्टली इज राइटअप? फॉर एग्जाम्पल, राइटअप का एग्जाम्पल ये देखो, प्रोजेक्ट का इंडेक्सिंग कुछ ऐसा होता है. प्रोजेक्ट एट अ ग्लांस, दैट इज इंट्रोडक्शन ऑफ डेयरी डेवलपमेंट, इंडियन डेयरी इंडस्ट्री कैसा है, डेयरी इंडस्ट्री पुणे डिस्ट्रिक्ट में कैसा है, अगर पुणे में सेटअप हो रहा है वो प्लांट तो. फिर सोशो इकोनॉमिक बेनिफिट्स क्या रहेंगे प्रोजेक्ट के, सोसाइटी को क्या बेनिफिट मिलेंगे, इकोनॉमिकली कैसे बेनिफिट्स आएंगे. प्रॉपर्टीज़ ऑफ गुड क्वालिटी मिल्क क्या होता है, तो उसके लिए ऑब्वियसली एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट हमको ये सब स्टडी करना पड़ता है. बिकॉज वी नेवर स्टडीड मिल्क के प्रॉपर्टीज़ क्या होती है, गुड क्वालिटी मिल्क क्या होता है, पैस्चराइजेशन प्रोसेस क्या होता है. बट ऑब्वियसली वो प्रोजेक्ट के लिए आपको ये सब पढ़ना पड़ता है. फिर उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस स्टडी करना पड़ता है. ऑब्वियसली ये सब इनपुट जो है ये हमारे क्लाइंट मतलब स्पॉन्सर की टीम देगी हमको, जैसे कि क्वालिटी कंट्रोल कैसे रखा जाएगा, प्रोक्योरमेंट ऑफ मिल्क कहाँ से होगा, कौन से फार्मर्स हैं नज़दीक जहाँ से प्रोक्योरमेंट ऑफ मिल्क हो पाए, स्टोरेज कैसे होगा, उसका पैकेजिंग कैसे होगा, डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा, ट्रांसपोर्टेशन अवेलेबल है क्या, पैस्चराइजेशन प्रोसेस कैसे, किस लेवल तक
क्रिएट किया जाएगा, डेयरी का डेवलपमेंट कैसा रहेगा, सर्विसेज कैसे एक्सटेंड की जाएगी, कहाँ कहाँ तक हमारा मिल्क सप्लाई पहुँच सकता है, मार्केटिंग कैसे किया जाएगा हमारे प्रोडक्ट का, डेयरी प्रोडक्ट्स क्या क्या बन सकते हैं मिल्क के अलावा, बाई प्रोडक्ट जैसे कि आई टोल्ड यू कर्ड वगैरह, ये सब कैसे बन सकते हैं। एंड यहाँ पर आता है हमारा मेन रोल। ये तो सब राइटअप हमें स्टडी करना पड़ता है, फ्रैंकली स्पीकिंग ये गूगल आउट करना पड़ता है, बट नो डाउट अबाउट इट, यहाँ पे कोई गूगल से इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है। यहाँ पे आता है सही रोल ऑफ अ चार्टर्ड अकाउंटेंट। और ऐसे केस में हम लोग देखते हैं कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट, मीन्स ऑफ फाइनेंसिंग, स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिटेबिलिटी, प्रोजेक्टेड बैलेंस शीट, कैश फ्लो स्टेटमेंट्स, नो डाउट ईच एंड एवरी थिंग, ये सब हमारे कोर्स करिकुलम में आता है सीए के। इसका भी एक सैम्पलिंग है मेरे पास, जस्ट टू गिव यू एन आइडिया। कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट, दिस इज क्या से यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स, लाइक लैंड एंड बिल्डिंग 200 लाख का है, मतलब 2 करोड़ का है, फर्नीचर फीचर्स हमारे 50 के हैं, प्लांट एंड मशीनरी है सपोज 4 करोड़ के हैं, एंड हमारा टोटल प्रोजेक्ट है 6.5 करोड़ का। तो ये प्रोजेक्ट का ये टोटल कॉस्ट हो गया। नाउ वी नीड टू डिसाइड एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट कि व्हाट शुड बी द डेट इक्विटी प्रोपोर्शन। डेट इक्विटी प्रोपोर्शन मतलब ओनर का पैसा कितना आएगा एंड बाकी बैंक से लोन कितना आएगा। बैंक से लोन जनरली इट्स लाइक 75-25, ओनर्स कॉन्ट्रीब्यूशन इज 75% एंड यू नो लोन कंपोनेंट इज 75%, बट दिस इज लाइक इंडस्ट्री नॉर्म है, ये कोई फिक्स नॉर्म नहीं है। जब अगर क्लाइंट का फॉर एग्जाम्पल प्रोजेक्ट रिस्की लग रहा है तो बैंक फंडिंग कम कर देता है और ओनर का फंडिंग बढ़ जाता है। दिस इज यू कैन से सोर्स ऑफ फाइनेंस प्रोक्योरमेंट, एंड प्रोक्योरमेंट ये जो डिसाइड होता है ना, ये भी चार्टर्ड अकाउंटेंट ने गाइड करना चाहिए क्लाइंट को कि कहाँ से प्रोक्योरमेंट किया जाएगा। ही हैज़ टू एंश्योर बैलेंस ऑफ रिस्क, ही हैज़ टू एंश्योर द कॉस्ट ऑफ फंड शुड बी लेस। ओके, सो ये सब क्राइटेरिया होना चाहिए हमारे दिमाग में जब हम फंडिंग अरेंज करते हैं हमारे क्लाइंट के लिए। फिर कुछ एस्टिमेशंस रेडी किए जाते हैं, जैसे कि हमारे प्रॉफिटेबिलिटी स्टेटमेंट्स। तो जैसे मैंने एक एग्जांपल दिया आपको, यहाँ पे 18-19 में प्लांट शायद स्टार्ट हो जाएगा, मिड ऑफ 18-19, फिर 19-20, 20-21, 22-23, सब कुछ 24 तक हमारा प्रोजेक्ट एस्टिमेशन किया है। ऑलमोस्ट ये जो प्रोजेक्शन 6-7 सालों का रेडी है, इसमें जनरली ये टेन्योर डिसाइड, मतलब टेन्योर कैसे डिसाइड होगा कि प्रोजेक्ट रिपोर्ट कितने साल का बनेगा, दैट इज ऑब्वियसली डिपेंडेंट ऑन रीपेमेंट कितने साल चलेगा। जो फाइनेंस हमको प्रोवाइड कर रहे हैं उनका रीपेमेंट जितने साल चलता है लगभग उतने साल का हमें प्रोजेक्शन रेडी करना पड़ता है। एंड आप देख सकते हो प्रोजेक्टेड आपके इनकम एंड एक्सपेंडिचर्स है यहाँ पर, उसी तरीके से हमें प्रोजेक्टेड बैलेंस शीट बनानी होती है, रीपेमेंट ऑफ लोन दिखाना पड़ता है। देखिए ये रीपेमेंट का शेड्यूल है पूरा, इंटरेस्ट रेट वगैरह सब कुछ अज्यूम करना पड़ता है, कितना आउटफ्लो हो रहा है, इनफ्लो हो रहा है, सब कुछ कंसिडर करना पड़ेगा, डेप्रिसिएशन कंसिडर करने पड़ेंगे। आई मीन टू से डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट इज सच में वेरी डिटेल, वी नीड टू बी वेरी वेरी पर्टिकुलर अबाउट द नंबर्स। एंड आई टोल्ड यू जितने एस्टिमेशन एक्यूरेट रहेंगे बैंक उतने कंफर्टेबल रहेंगे आपसे डील करने में। ओके, इसके बाद थर्ड पार्ट आता है रेशो फाइनेंशियल आपका डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट का, दैट इज फर्स्ट पार्ट राइटअप था, सेकेंड पार्ट फाइनेंशियल्स था, और थर्ड पार्ट आता है एनालिसिस। एनालिसिस पार्ट में हम लोग क्या करते हैं, जो भी हमने फ्यूचर फोरकास्टिंग किया है उन कैश फ्लोज के बेसिस पे, उन नंबर्स के बेसिस पे हम लोग कुछ की रेशियोज निकालते हैं, जैसे लेवरेज रेशियो, लिक्विडिटी रेशियो, लोन टू वैल्यू रेशियो, मतलब जितना प्रोजेक्ट का वैल्यू है उसके कंपैरिजन में लोन कितना है, डेट सर्विस कवरेज रेशियो, पी रेशियो, बट दैट पी रेशियो विल बी अवेलेबल ओनली इन केस ऑफ लिस्टेड कंपनीज जिनका मार्केट प्राइस अवेलेबल होता है, एंड प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो लाइक जीपी रेशियो, एनपी रेशियो, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट रेशियो वगैरह, ये सब हम लोग निकालते हैं ताकि हमारे बैंकर्स को क्लियरली पता चल जाए कि लोन देना कितना उनके लिए कंफर्टेबल सिचुएशन रहेगा। देन फ्रेंड्स, रोल ऑफ अ चार्टर्ड अकाउंटेंट और फाइनेंशियल एडवाइजर। बिफोर कमेंसमेंट ऑफ द प्रोजेक्ट प्रिपेयर अ डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट, then assisting in selecting the optimum capital requirement, that is capital structure decide करो client का। client का capital structure आप कैसे decide करोगे, that totally depends on certainty of profits। अगर जो project में वो enter कर रहे हैं उनका certainty of profits high है, then you can advise them for going more for debt। but अगर certainty of business cash flows कम है, then you should advise them for more proportion of equity। ऑब्वियसली क्योंकि उस केस में हमारा कमिटमेंट ऑफ इंटरेस्ट नहीं आएगा ना, फिर कमिटमेंट ऑफ रीपेमेंट भी नहीं आएगा, कम आएगा। रिकग्नाइजिंग एंड मिनिमाइजेशन ऑफ रिस्क, देर आर वेरियस काइंड ऑफ रिस्क, वो सब रिकग्नाइज करना चाहिए, आइडेंटिफाई करना चाहिए और उसको कैसे मिनिमम लेवल तक ला सके ये सोचना चाहिए। प्रोसेस ऑफ प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग इज एक्चुअली मेनली डिवाइडिंग द प्रोजेक्ट कैश फ्लोज इन टू टाइप्स, डेट एंड इक्विटी।
स्टेप्स इन डेट फाइनेंसिंग, अगर हम लोग डेट फाइनेंसिंग कर रहे तो सबसे पहले हमें अप्रोच करना चाहिए बैंक को, पहले सिलेक्ट कर लो कौन सा बैंक आपको अच्छे टर्म्स दे रहा है, फिर देखो कि कुछ कुछ बैंक आपको नेसेसरी अप्रूवल मांगते हैं कि आप एज अ कंसल्टेंट अपॉइंट हुए हो उसका अप्रूवल चाहिए, तो आप लोग अगर ऐसा कोई अप्रूवल रिक्वायरमेंट रहेगा तो वैसे टाइप का एक्ट क्लियरेंस ले लो पहले से, या अप्रूवल ले लो कि आप क्लाइंट के एडवाइज़र हो या आप क्लाइंट के लिए प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग कर रहे हो। फिर जान लो बैंक का हायरार्की क्या है, मैनेजर से लेकर नीचे तक, ताकि आप आपको समझ पाए कि किस पर्सन से क्या बात करना है, किसे कौन से डॉक्यूमेंट सबमिट करना है। फिर थरोली आप एक डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना लो, और ये प्रोजेक्ट रिपोर्ट के तीन पार्ट होते हैं, हमने बोला राइटअप, फाइनेंशियल्स एंड एनालिसिस। ये पूरा रेडी करोगे आप बेस्ड ऑन द डिस्कशन विद द क्लाइंट, बेस्ड ऑन योर रिसर्च ऑन गूगल, बेस्ड ऑन योर रिसर्च ऑन द इंडस्ट्री। एंड काफ़ी बार मैंने खुद ने एक्सपीरियंस किया कि क्लाइंट के जब हम रिपोर्ट्स बनाते थे तो हमें कॉम्पिटिटर के डेटा लेने पड़ते थे कोई भी सोर्सेस से, और स्टडी करना पड़ता था कि वो पर्टिकुलर इंडस्ट्री में कैसा फाइनेंशियल्स चलता है, क्या जीपी रेशो होता है, क्या एनपी रेशो होता है, बट बिकॉज वी कैन नॉट वर्क ऑन अनरियलिस्टिक फिगर्स। आइडेंटिफाई द सिक्योरिटी दैट द क्लाइंट इज विलिंग टू ऑफर एंड वेदर इट फिट्स द बैंक्स फिक्स असेट्स कवरेज रेशो। जो भी हम लोग सिक्योरिटी देते हैं ना वो हमारे बैंक के क्राइटेरिया में फिक्स होता है क्या। फॉर एग्जाम्पल आई वॉन्ट अ लोन ऑफ 4 crore 50 lakhs, सो ऑब्वियसली द सिक्योरिटी क्वांटम माइट बी 5 crore 6 crore रिक्वायर्ड बाय बैंक, और इट माइट बी जस्ट 4.5 crore रिक्वायर्ड बाय बैंक। दैट डिपेंड्स ऑन माई यू नो माई रेपुटेशन इन द मार्केट, माई बैकग्राउंड, फ्रॉम हाउ मेनी ईयर्स आई एम डूइंग बिजनेस, हाउ मेनी प्रोजेक्ट्स आई हैव टेकन, कितने एक्सटेंट तक वो सक्सेस रह चुके, सब कुछ। काफ़ी बार सिक्योरिटी का वैल्यू जो होता है वो 125% ऑफ लोन अमाउंट होता है जनरली, टू कीप द बैंक सेफ। प्रिपेयर अ फाइल एज पर द बैंक्स चेकलिस्ट, बैंक का डॉक्यूमेंटेशन चेकलिस्ट होता है पूरा, वो चेकलिस्ट पूरा आप रेडी कर दो, आपका इंडेक्स ही वो होना चाहिए, चेकलिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स, और वो पूरे डॉक्यूमेंट्स एज पर चेकलिस्ट सीरियल नंबर वाइज अरेंज करना चाहिए, और उसको लेबलिंग भी देना चाहिए ताकि जो बैंक का फाइल आपका बढ़ रहा है उसको ढूंढना ना पड़े कि कौन सा डॉक्यूमेंट कहाँ पर है। जितने अच्छे से आप बैंक का फाइल प्रिपेयर करते हो उससे समझते हैं आप कितने एक्सपर्टीज हो प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग में। डॉक्यूमेंट्स टू बी इंक्लूडेड इन द फाइल, जनरली जो डॉक्यूमेंट इंक्लूड करने पड़ते हैं वो है एनुअल रिपोर्ट के कॉपीज क्लाइंट के या प्रमोटर्स के, प्रूफ ऑफ एड्रेस या प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, और इसका वेरिफिकेशन होता है सब कुछ, एंड प्रोविजनल फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी हमें जोड़ने पड़ते हैं। प्रोविजनल मतलब अभी ये ईयर एंड का ऑडिट नहीं हुआ है, बट यस अभी तक के फिगर्स क्या दिखा रहे उसके बेसिस पे ऑडिटर ने एक प्रोविजनल फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रोवाइड करना चाहिए, जो ऑब्वियसली साइंड होना चाहिए बाय हुम, बाय रेगुलर ऑडिटर। नया ऑडिटर नहीं चाहिए बिकॉज इट क्रिएट्स अ डाउट इन माइंड ऑफ यू नो बैंक कि नया ऑडिटर क्यों आया ये प्रोविजनल स्टेटमेंट साइन करने को, इसका मतलब इस प्रोविजनल में कुछ गड़बड़ तो नहीं है। तो रेगुलर ऑडिटर जो आपका ईयर ऑन ईयर ऑडिट कर रहा है उसी से ही हमने प्रोविजनल फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी साइन कराना चाहिए। ये जनरल डॉक्यूमेंट की लिस्ट है, और ये डॉक्यूमेंट की लिस्ट वैरी होती है बैंक टू बैंक, तो आपने बैंक से वो लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स लेने चाहिए और उसके हिसाब से फाइल रेडी करनी चाहिए। स्टेप्स इन डेट रेजिंग, बैंक हैज़ इट्स ओन क्रेडिट रेटिंग मॉडल, ऑब्वियसली बैंक टू बैंक डिफर करता है कि कितना वो लोग सिक्योरली आगे जाना चाहता है, कितना रिस्क लेना चाहता है, बैंक का अप्रोच होता है। सम बैंक्स आर वेरी कंजर्वेटिव लाइक नेशनलाइज्ड बैंक्स, सम बैंक्स आर वेरी एग्रेसिव लाइक कमर्शियल बैंक्स, यू नो। सो बैंक टू बैंक डिफर करता है अपना क्रेडिट रेटिंग प्रोसीजर क्या है, एंड उनके डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस क्या होते हैं, उनके टर्म्स ऑफ सैंक्शन क्या होते हैं, ये बैंक टू बैंक डिफर करता है। तो अकॉर्डिंगली आप कौन सी बैंक को सिलेक्ट कर रहे हो उसके बेसिस पे डॉक्यूमेंटेशन करने पड़ेंगे आपको, एंड सैंक्शन लेटर आपको तभी मिलेगा जब आपने बैंक को फाइल सबमिट की और बैंक ने उसे इवेल्युएट किया है। जनरली ये जो बैंक का फाइल सबमिशन होता है ये प्रोजेक्ट रिपोर्ट के साथ, ये करने के बाद लगभग एज पर माई एक्सपीरियंस इट वॉज यूजुअली 30 days के अंदर बैंक का रिप्लाई आ जाता है कि क्या किया कैसे किया, एंड कुछ क्वेरीज रहेगा बैंक का तो वो हमें एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट आंसर करने पड़ते हैं। अगर कुछ टेक्निकल क्वेरी है तो हमारे क्लाइंट के टेक्निकल टीम को इन्वॉल्व करना पड़ता है, काफ़ी बार उनके सर्टिफिकेशंस लगते हैं सम टेक्निकल एस्पेक्ट पे, फिर उसके बाद बैंक आगे बढ़ना चाहेगा क्योंकि बैंक भी कोई टेक्निकल पर्सन नहीं है, वो भी फाइनेंशियल एक्सपर्ट ही है। बिफोर कमेंसमेंट ऑफ द प्रोजेक्ट इंडिपेंडेंट अप्रेजल ऑफ द प्रोजेक्ट होने चाहिए, बैंक के एंड से भी होना चाहिए, हमारे एंड से भी होना चाहिए। क्रिटिकल एग्जामिनेशन होना चाहिए डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट का, क्रिटिकल एग्जामिनेशन मतलब कितने एक्यूरेटली आपने नंबर्स प्रेडिक्ट किए, ये बैंक पहले देखता है, और जितना एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट आप परफेक्ट रहोगे उसमें इस फील्ड में डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट के एस्टिमेशन में उतना आपका नाम इस फील्ड में आगे बढ़ता है। सर्टिफिकेशन अबाउट द नेटवर्थ ऑफ द बोरोअर, ये सब बैंक मांगता है जनरली क्योंकि नेटवर्थ मतलब ऑल द एसेट्स माइनस एक्सटर्नल लायबिलिटीज ऑफ द बोरोअर, और जितना नेटवर्थ स्ट्रांग रहेगा उतना ऑब्वियसली उसको लोन ज्यादा मिलता है।
बट देन एट द सेम टाइम बैंक ऑल्सो चेक फॉर सिबिल रिपोर्ट. यू हैव हर्ड अबाउट द नेम सिबिल रिपोर्ट. हर बैंकर के पास ये अवेलेबल होता है. कोई भी बोरोअर का सिबिल रिपोर्ट देखा जा सकता है. सिबिल रिपोर्ट में उस क्लाइंट के बारे में पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन आता है कि उसने कौन से लोन लिए हैं, कितने क्रेडिट कार्ड यूसेज किए हैं, कब क्रेडिट कार्ड का डिफॉल्ट हुआ था, कब कौन से लोन का डिफॉल्ट हुआ था, एवरीथिंग. सो राइट फ्रॉम यू अप्लाइंग फॉर अ लोन टिल योर बाउंसिंग ऑफ चेक्स, एवरीथिंग इज इंक्लूडेड इन द सिबिल रिपोर्ट. एंड यस, इंडिया का बैंकिंग सिस्टम इतना स्ट्रांग है कि सिबिल रिपोर्ट में हर चीज़ आती है. इम्प्लीमेंटेशन फेज में भी हमारे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स का रोल होता है. प्रोजेक्ट का इंजीनियरिंग डिजाइनिंग कैसे हो रहा है वो देखना चाहिए. नेसेसरी अप्रूवल्स या परमिशन हमने लिए क्या वो देखना चाहिए. निगोसिएशन एंड कॉन्ट्रैक्टिंग अबाउट द यू नो इरेक्शन ऑफ प्लांट बिल्डिंग, तो आप लोग वेंडर्स के साथ निगोशिएट कर सकते हो उनके रेट्स के बारे में, क्लाइंट का फायदा करा सकते हो. देन कंस्ट्रक्शन वर्क कैसे चल रहा है, ट्रेनिंग कैसे दिया जा रहा है लोगों को बिजनेस के लिए, एंड प्लांट कमिश्निंग मतलब कैसे इरेक्शनिंग चल रहा है, ये सब पे ध्यान चार्टर्ड अकाउंटेंट का भी होना चाहिए. दो फ्यू एरियाज आर नॉट इन आर हैंड लाइक कंस्ट्रक्शन, प्लांट कमिश्निंग, ट्रेनिंग, बट येस वी कैन एटलीस्ट एंश्योर कि ये जैसे होना चाहिए वैसे हो रहा है क्या. हमारे थ्रू हो ना हो बट एटलीस्ट होना चाहिए वैसे हो रहा है क्या. देन मॉनिटरिंग एंड रिव्यू, टाइम टू टाइम पीरियोडिकली देखना चाहिए कि प्रोजेक्ट बराबर चल रहा है क्या, कमिश्निंग बराबर हो रहा है क्या, एंड जो भी टाइमली बेसिस पे चीज़ें होनी चाहिए थी वो हो रही है क्या. फॉर एग्जाम्पल, काफ़ी बार हमने देखा है कि प्रोजेक्ट के लोन के लिए अप्लाई कर दिया बट प्रमोटर ने कुछ भी स्टार्ट नहीं किया अभी तक. प्रोजेक्ट का ए बी सी सी डी भी स्टार्ट नहीं, और हम लोग मांग रहे हैं जेड तक का फाइनेंस. बैंक नहीं देगा हमको. बैंक फाइनेंसिंग तभी दे सकता है जब आप कॉन्फिडेंट इन्वेस्टर हो, आपने कुछ ना कुछ स्टार्ट किया है वहाँ पे काम, एंड नो डाउट अबाउट इट कि आपका प्रोग्रेस ऑफ साइट देखकर बैंक को भी कॉन्फिडेंस आता है कि ये बिजनेस आगे बढ़ेगा. ड्यूरिंग इम्प्लीमेंटेशन अरेंजिंग फॉर द फाइनेंस एंड निगोसिएशन विद द फाइनेंसर जरूरी होता है, बिकॉज वी आर नॉट जस्ट अप्रोचिंग बैंक, वी माइट अप्रोच सम अदर पीपल ऑल्सो लाइक पार्टनर्स फॉर इक्विटी फंडिंग वगैरह. तो टाइम टू टाइम उनके साथ मीटिंग्स करनी चाहिए हमको, अरेंजमेंट करना चाहिए. फाइनेंस राइट टाइम पर कंपनी को मिलेगा क्या, ऐसा ना हो कि बैंक का फाइनेंस अवेलेबल है ओनर का पैसा अवेलेबल नहीं है. तो राइट टाइम पे फाइनेंसिंग अरेंज होना चाहिए, इक्विटी फंडिंग हो या डेट फंडिंग हो, सबके तरफ बैंक के ये चार्टर्ड अकाउंटेंट का ध्यान होना ही चाहिए. डॉक्यूमेंटेशन एंड वेरिफिकेशन पर भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है इंडिया में. आपको पता है जब आप बोलते हो एड्रेस प्रूफ दिया, आइडेंटिटी प्रूफ दिया, तो लिटरली बैंक के पर्सनल आपके घर तक पहुंचते हैं, आपके घर के आसपास के एरिया को भी वेरीफाई करते हैं कि ये आदमी यहाँ पर कितने सालों से रह रहा है, या आपका बिजनेस सेटअप रहेगा तो आपका बिजनेस सेटअप वहाँ पर कितने सालों से है, आसपास के एरिया में आपकी रेपुटेशन कैसी है, ये सब देखा जाता है इंडिया में. निगोसिएशन विद द वेंडर्स एंड कॉन्ट्रैक्टर्स फॉर द प्रोजेक्ट, ये भी सीए का काम है, ताकि आपका कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट जितना मिनिमम पॉसिबल पे हो उतना होना चाहिए. ड्यूरिंग इंप्लीमेंटेशन ऑफ द प्रोजेक्ट सर्टन रिपोर्ट्स और सर्टिफिकेशंस आर रिक्वायर्ड, फॉर एग्जांपल वर्क इन प्रोग्रेस सर्टिफिकेशन. देखो बैंक बार बार साइट विजिट नहीं कर सकता है, तो बैंक को क्या चाहिए कि जो पैसा बैंक दे रहा है वो सही ढंग यूज हो रहा है क्या. सो इसलिए वर्क इन प्रोग्रेस का सर्टिफिकेशन लगता है फ्रॉम आर्किटेक्ट्स, फ्रॉम टेक्निकल टीम्स लाइक वेंडर्स वगैरह. ओके, एंड अल्टीमेटली ये सबसे ये सर्टिफिकेशन लेकर बैंक तक पहुँचाने का काम हमारा है, बिकॉज वी आर द मीडिएटर बिटवीन द क्लाइंट एंड द बैंक. एंड ऑब्वियसली ये सर्टिफिकेशंस के बेसिस पे बैंक आगे का फंडिंग करता है. आई मीन टू से जितना लोन आपने बैंक को अप्लाई किया एक साथ पूरा डिसबर्स नहीं होता है, इट गेट्स डिसबर्स इन पार्ट. बैंक भी सेफ प्ले इट सेफ खेलता है, मालूम है कि बैंक क्या करता है, आपने लोन अप्लाई किया 4 करोड़ का, आपको पहले 1 करोड़ देता है, फिर अगला 1 करोड़ देगा डिपेंडिंग ऑन कितना वर्क आपने किया है. फिर कॉस्ट इनकर्ड कितना हुआ है उसका सर्टिफिकेशन सीए से मांगते हैं वो लोग. सोर्सेज ऑफ फाइनेंस, कौन से यूज़ किए, कहाँ कहाँ से आपके प्रोजेक्ट के अब तक के पैसे आए हैं, इसका भी सर्टिफिकेशन चार्टर्ड अकाउंटेंट को देना पड़ता है. टाइमली प्रोजेक्ट मॉनिटर करना पड़ता है एज अ इंडिपेंडेंट पर्सन. प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग का एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है, प्रोजेक्ट सही टाइम पर चल रहा है या नहीं चल रहा है. काफ़ी बार ऐसा होता है हमने एस्टिमेशन किया 18-19 से रेवेन्यू शुरू हो रहा है, जबकि 18-19 में प्रोजेक्ट स्टार्ट ही नहीं हुआ. सो दिस विल बी अ रॉन्ग एस्टिमेशन ऑफ फिगर्स. यू कैन सी माई प्रोजेक्ट रिपोर्ट, आई हैव शोन द माई इनफ्लोज फ्रॉम 18-19, माई इनफ्लोज आर फ्रॉम 18-19, बट ऐसा है कि अगर 2019 एंड तक मतलब मार्च 2019 तक अगर मेरा प्रोजेक्ट ही स्टार्ट ना हो तो ये एस्टिमेशन पूरे फेल है. तो ऑब्वियसली चार्टर्ड अकाउंटेंट हैज़ टू एंश्योर कि प्रोजेक्ट टाइम पर स्टार्ट हो, इसलिए हर चीज़ टाइम पे हो रही है क्या देखना जरूरी है. प्रोजेक्ट इज रनिंग विद इन द प्लांड कॉस्ट, ऐसा ना हो कि हमने वहाँ पे प्लांट एंड मशीनरी का कॉस्ट कम डाला था और एक्चुअल कॉस्ट ज़्यादा है, सो प्रोजेक्ट मिसमैनेज हो जाएगा फिर.
प्रोजेक्ट इज रिसीविंग द एडुकेट रेवेन्यूज और नॉट, टाइम टू टाइम चेक करो, अगर नहीं रेवेन्यू मिल रहा है तो क्यों नहीं मिला, कौन सी ट्रेनिंग मिसिंग है, कौन सा क्वालिटी प्रोसीजर मिसिंग है, क्यों क्लाइंट भरोसा नहीं कर रहे हम पर, आई मीन टू से हमारे क्लाइंट के बिजनेस पर कस्टमर्स क्यों नहीं भरोसा कर रहे हैं, फिर हमारा क्लाइंट का बिजनेस मार्केटिंग एंड पे फेल हो रहा है क्या, सब कुछ हमें देखना जरूरी होता है, बिकॉज वी हैव टू एंश्योर कि ये प्रोजेक्ट इंडिपेंडेंटली खड़ा होना चाहिए. एट द कंप्लीशन स्टेज वी नीड टू गिव द रिपोर्ट टू बैंक कि फंड का यूसेज कैसे हुआ है, जितना भी बैंक ने फंडिंग किया उसका यूसेज पूरा कहाँ होना चाहिए, प्रोजेक्ट में होना चाहिए. ऑब्वियसली फंड प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग लेकर जो बैंक का पैसा आया वो बैंक ये जो स्पॉन्सर है ये दूसरे बिजनेस में डाइवर्ट नहीं करना चाहिए, ये अपने पर्सनल पर्पस के लिए डाइवर्ट नहीं करना चाहिए, इट हैज़ टू बी यूज ओनली फॉर प्रोजेक्ट. तो उसका भी सर्टिफिकेशन हमें देना पड़ता है. लोन का रिपेमेंट कितना टाइम तक क्या क्या हो रहा है इसका सर्टिफिकेशन भी बैंक को हमें देना पड़ता है. रिस्क एसोसिएटेड विद द प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग, अलग अलग टाइप के रिस्क है, कितने सारे रिस्क होते हैं देखिए. अभी कंस्ट्रक्शन एंड कंप्लीशन रिस्क, हमारा प्रोजेक्ट टाइम पर कंप्लीट होगा क्या और सही टाइम पे कंस्ट्रक्शन चल रहा है क्या. ऑपरेशनल रिस्क, हमारा सेटअप हो चुका है बिजनेस, अब सही ढंग से ऑपरेट होगा क्या, हम टाइम टू टाइम रेवेन्यू कैप्चर कर पाएंगे क्या और सही प्रपोर्शन में कॉस्ट इनकर हो रहा है क्या, कुछ ना कुछ प्रॉफिटेबिलिटी बचनी चाहिए प्रोजेक्ट से. मार्केटिंग रिस्क, ताकि हम बिजनेस का यू नो मार्केट शेयर जनरेट कर पाए, जो हमने एस्टिमेशन किया था कि हमारे इतने गुड्स प्रोड्यूस होके बिकेंगे सच में बिक रहे हैं क्या, ऑब्वियसली दैट डिपेंड्स ऑन योर मार्केट रिस्क. रिस्क ड्यू टू चेंज इन लॉ, एट टाइम्स लॉ चेंजेस एंड ड्यू टू दैट योर रिस्क माइट ऑल्सो बी देयर. पॉलिटिकल एंड रेगुलेटरी रिस्क, जैसे कोई पॉलिटिकल पार्टी चेंज हो गई, इलेक्शंस आ गए, पॉलिटिकल पार्टी चेंज हो गई, नो डाउट अपने प्रोजेक्ट पे उसका इम्पैक्ट आ सकता है. फॉर एग्जांपल आवर प्रोजेक्ट इज अ स्टार्टअप फाइनेंस, नाउ दिस बीजेपी गवर्नमेंट इज सपोर्टिंग स्टार्टअप फाइनेंस, दे हैव केम अप विद सो मेनी स्कीम्स अबाउट स्टार्टअप फाइनेंस. अनदर पॉलिटिकल पार्टी गेट्स इलेक्टेड एंड सपोज इट इज नॉट सो मच इन टू स्टार्टअप फाइनेंस, सो ऑब्वियसली आवर प्रोजेक्ट विल बी एट रिस्क. एनवायरमेंटल रिस्क, ये सबसे बड़ा रिस्क होता है, ये आपके प्रोजेक्ट की वजह से एनवायरमेंट को डैमेज ना हो, ये सबसे बड़ा यू नो रिक्वायरमेंट होता है. एंड आई वुड लाइक टू मेंशन हियर दैट पुणे का एक बिल्डर है, गोयल गंगा बिल्डर, इनको आज तक इंडिया का सबसे बड़ा फाइन लगा है बिकॉज ऑफ एनवायरमेंटल नॉन क्लियरेंस. एंड आपको पता है 100 करोड़ के अप्रोक्सीमेट का फाइन है वो, 100 करोड़ रुपीज, एंड वन प्रोजेक्ट इज टोटली ऑन स्टैंड स्टिल बिकॉज दे आर नॉट गिविंग द परमिशन फॉर द प्रोजेक्ट टू एग्जीक्यूट बिकॉज द फाइन इज नॉट येट पेड. एनवायरमेंटल क्लियरेंस सर्टिफिकेट नहीं लिया था उन्होंने, बाकी सब कंप्लायंसेस रेडी है, प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग भी रेडी है, बैंक ने भी फाइनेंसिंग रोक दिया बिकॉज एनवायरमेंटल अगर अप्रूवल नहीं मिला है तो आगे इतना बड़ा फाइन एंड पेनल्टी इम्पोज किया है बिल्डर पे, तो बैंक का पैसा रिस्क पे आ जाएगा. तो ये बहुत ज़रूरी होती है छोटी छोटी चीज़ें. फॉरेस्ट रिस्क, इफ़ यू आर डीलिंग इन टू इम्पोर्ट्स एक्सपोर्ट, यू आर गोइंग टू इम्पोर्ट द मशीनरीज, यू आर गोइंग टू एक्सपोर्ट योर गुड्स, ऑब्वियसली यू नीड टू हैव दिस एक्सपोजर राइटली कवर्ड फॉरन एक्सचेंज रिस्क. एंड इंटरेस्ट रेट रिस्क, इंटरेस्ट रेट वॉलेटाइल होते हैं, हमें उसको भी प्रोटेक्ट करना ज़रूरी होता है. अगर बैंक का लोन लिया सपोज 12% रेट ऑफ इंटरेस्ट है, तो देर आर टू काइंड ऑफ रेट, यू नो वन इज फिक्स द अदर इज फ्लोटिंग. जनरली मार्केट में कौन सा रेट चलता है, फ्लोटिंग रेट, क्योंकि फिक्स रेट बहुत हाई होता है. तो बाय डिफॉल्ट इफ योर रेट इज फ्लोटिंग रेट, ऑब्वियसली यू कैन थिंक अबाउट द इंटरेस्ट रेट रिस्क ऑल्सो. कल जाके RBI की पॉलिसी चेंज हो गई, इंटरेस्ट रेट बढ़ गए, तो हमारे प्रोजेक्ट का प्रॉफिटेबिलिटी कम हो जाएगा. सब काइंड ऑफ रिस्क हमने आइडेंटिफाई करके जो काइंड ऑफ रिस्क को हम मिनिमाइज कर सकते हैं वो करना चाहिए. फाइनेंस रेटिंग, आपको पता है कि क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज होती है, सो सिबिल, क्रिसिल, ये बड़े बड़े प्रोजेक्ट के लिए ये क्रेडिट रेटिंग्स बहुत ज़रूरी होती है. क्रेडिट रेटिंग्स लिए जाने चाहिए राइट टाइम पे, और उसका पैरामीटर्स जो भी होता है वो चेक करना चाहिए, हमने हमारे क्रेडिट रेटिंग को मैच किया है क्या. बैंक्स जनरली ये देखता है फाइनेंशियल स्ट्रेंथ कितना है स्पॉन्सर का. फाइनेंशियल स्ट्रेंथ में वो देखता है मेनली कि प्रोजेक्ट का साइज कितना है जो स्पॉन्सर्स ने पास्ट में कंप्लीट किया है. समझा आप क्या बोल रहा हूँ मैं आपको, पास्ट में कंप्लीट किया है. आप कितना बड़ा प्रोजेक्ट फ्यूचर में ले रहे हो वो अगली बात है, आपने पास्ट एक्सपीरियंस कितना बड़ा कैरी किया ये मैटर करता है. फॉर एग्जांपल DSK का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जो फेलियर पे चला गया, ड्रीम सिटी, बिकॉज ऑफ साइज ऑफ द प्रोजेक्ट. आप जान रहे हो क्या, ड्रीम सिटी ड्रीम में रह गया बिकॉज ऑफ बिग साइज. ऑब्वियसली आपके पास्ट एक्सपीरियंस थे कि आपने 600 फ्लैट्स की स्कीम बनाई है, अब आप बना रहे हो ऑलमोस्ट 2500 फ्लैट्स की स्कीम, कैसे चलेगा.
इकोनॉमिक वैबिलिटी ऑफ द प्रोजेक्ट, कितने सही ढंग से प्रोजेक्ट चलेगा आगे, बैंकर ये देखता है, प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन रिस्क ये सब कुछ चेक करता है, पोस्ट कमीशनिंग रिस्क मतलब प्रोजेक्ट कमीशन हो चुका है अब ऑपरेशनल में क्या रिस्क आएगा, मार्केटिंग में क्या रिस्क आएगा, सब एंगल से एवरी रिस्क इज चेक्ड एंड देन ओनली द प्रोजेक्ट कैश फ्लोज एंड एवरीथिंग विल बी आइडेंटिफाइड एंड फिर प्रोजेक्ट का एग्जीक्यूशन से लेके एंड इम्प्लीमेंटेशन तक सब कुछ बैंकर भी कंसर्न रहता है एंड एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट हमने भी उसको कंसर्न रहना चाहिए. I hope you got the thing, friends. This all thing was possible because of the great teamwork done by all this team of students who actually took a great effort for the project. Project financing के लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा effort लिए. उन्होंने teamwork के अंदर कुछ professionals को visit किया और उनके offices में जाके उनके interview लिए. Obviously इनके क्लासेस होते हैं सुबह 7 से लेकर शाम को 5 तक. इसके बावजूद भी उन्होंने उसके बाद ये विजिट्स किए, उसके बाद इनके होमवर्क किए और फिर ये प्रोजेक्ट को सक्सेस बनाया. सो दीज आर ऑल द टीम ऑफ स्टूडेंट्स हु वेयर देयर थ्रू आउट, यू कैन से राइट फ्रॉम द बिगिनिंग टिल द एंड. एंड फ्रेंड्स, जो भी टीम है मेरे पीछे जिसके वजह से हर बार मेरे प्रेजेंटेशन अच्छे होते हैं, ऑब्वियसली दे आर देयर, देयर फॉर दिस प्रेजेंटेशन आर देयर. फ्रेंड्स, we got the very special support from team of professionals. I would like to thank CA Monish Katre for giving us time. He is the owner of Profit Books. Mainly it is into advisory, it is into project financing. Then CA Ajay Agrawal, he is the owner of AB Agrawal and Associates, chartered accountant firm, Pune based. It's mainly into project financing. And CA Nandan Malu, he is the CEO of Bizminder Advisors. It's in Pune, FC Road based. All my team went there, took their time, went there, interviewed them and got all the details what we saw just now. So friends, I would like to really express my earnest gratitude to these people, these professionals, my peers who actually gave so much time in spite of their busy schedule. They are all time busy in the work, but they actually took time for this, entertained my students, gave them the information. And obviously not just relating to this presentation or this project, they also gave, they provided key insights about the real world outside. ये classroom की दुनिया अलग होती है, बाहर की दुनिया बहुत अलग होती है. So interview के दौरान उन्होंने सिर्फ ये नहीं दिखाया कि आपके presentation कितने अच्छे हो सकते हैं, project financing क्या है, उन्होंने ये भी दिखाया real life में networking कितना important होता है. और इसीलिए इनके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद दिल से देना चाहता हूँ. At the same time, friends, my students, I am really thankful to you guys because your schedules are so packed, your class timings, we know that. And in spite of that, you took time, you actually took this job very, you can say, fabulously. And ensure kiya hai humne ki ye sab karne ke bawajood bhi, agle din class mein unhone homework bhi complete kiya hai. So friends, I think they all deserve a big round of applause from our side. Thank you so much. Thank you. For more such videos, you can follow my YouTube channel, friends, in the name of CA Prashant Sarda. Thank you. Thank you so much, friends.